अस्सलामुअलैकुम गाइस, इट्स डे 17 ऑफ 30 मिनट्स डिनर सीरीज। टुडे आई एम मेकिंग चाप फ्राई। तो सबसे पहले कुकर में चाप को आधा कांदा, जिंजर गार्लिक पेस्ट, हल्दी, नमक डाल के उबाल लेंगे एंड हाई फ्लेम पे उसका सारा पानी सुखा देंगे। देन विल ऐड ऑल द ड्राई स्पाइसेस, हल्दी पाउडर, चिली पाउडर, सॉल्ट, गरम मसाला एंड एक नींबू एंड उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे एंड 10 से 15 मिनट के लिए उसको छोड़ देंगे मैरिनेट होने के लिए। पैन में तेल गरम करेंगे एंड इसको हम स्लो टू मीडियम फ्लेम पे तल लेंगे दोनों तरफ से 10-10 मिनट के लिए। या दैट्स इट। आई होप यू लाइक दिस वीडियो एंड मैं इसको खाऊंगी दाल चावल के साथ। ओके बाय, अल्लाह हाफिज़।